अच्छा गाइस, इसके जो है केम के बुश जो ख़त्म है, ये आपको चेक करने का तरीका बताते हैं कि कैसे केम के बुश ख़त्म है और इसका किस तरह का पता चलेगा। आपने इस तरह का पेज का थोड़ा सा ले लेना है। अगर तो इसके केम के बुश ठीक होंगे तो ये आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी प्ले आ रही है। ये बुश ख़राब होने की वजह से इसके अंदर प्ले आई हुई है, जिसकी वजह से